साला कैट पे बैठा दे हवा सी दे फटकार हो भाई खड़ा वो हाथ पर मुंह मुंह रखता है ये छोटा है वो फोटो खींचा एक बस ये क्या ऑरेंज का पैर अरे पैर पसारता है बच्चा तो आया अभी 15 दिन का अच्छा उड़ने की कोशिश करे ड्राइवर चलाने ना भूल जाए ये कौन कौन सी नस्ल है इनकी नाम क्या है है जी कोई पंजाबी है कोई हकी बताने से भाई उनका दिए भाई ये कबूतर के शौकीन कबूतर प्रेमी है और बहुत उड़ के देखा अपना ओ वाह थोड़े इधर जाओ दान डाल ना मैंने अच्छा बच्चे इधर आ जाओ अबे बंद करूंगा ना फिर वहां पर प्रोग्राम दिए थे आ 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